सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू डेज न्यू वीडियो। गाइस, कैसे हो आप सभी? बढ़िया हो ना? आई नो, बढ़िया ही हो गए। होली के बाद अपने गर्लफ्रेंड के साथ तो बिंदास घूम रहे हो और ओवरफ्लो तो देख ही रहे हो, और इसीलिए तुम लोग बार बार मुझे कमेंट कर रहे हो, भाई ओवरफ्लो का सीजन 2 कब आएगा? क्यों भाई, वो गर्लफ्रेंड है, वो बहन है यार, फर्क नहीं समझता क्या तू? इसके बाद यार कभी भी मत पूछना कि ओवरफ्लो का सीजन 2 कब आएगा, क्योंकि मैं उसका वीडियो बनाने नहीं वाला, उसका अपडेट में निकालने ही नहीं वाला। एनीवे, वापस टॉपिक पर आते हैं, कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड के सीजन 2 के बारे में। तो जैसा कि हमें देखने को मिला था, इसके सीजन 1 में टोटल 12 एपिसोड्स थे एंड म्यूज इंडिया ने इसे अपने यूट्यूब चैनल पर दिखा ही दिया था। उसके साथ ही साथ हमें ये जियो सिनेमा पर भी देखने को मिला था एंड हमें सीजन 2 में भी 12 एपिसोड्स देखने को मिलेंगे और इसके इतने सारे सीजन्स भी बन सकते हैं, एक्स्ट्रा एपिसोड्स भी ऐड कर सकते थे सीजन 2 में, बट नहीं किया क्योंकि इसके 15 वॉल्यूम्स है इसके लाइट नोवेल में, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। एंड ये आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि इसे ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया था कि इसका सीजन 2 आएगा। वो भी कब, कौन से ईयर में? तो इसी साल 2025 में ही इसका सीजन 2 आएगा। यानी इसका 60% काम तो अभी हो ही चुका है, ये अभी प्रोडक्शन में ही है, हमें बस लॉन्च का देर है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। करीब लीक्स की माने एंड जो मैंने रिसर्च किया है उसकी माने तो ये हमें इस साल के लास्ट क्वार्टर में, यानी कि हमें अगस्त के बाद देखने को मिलेगा। सितंबर से दिसंबर के अंदर हम लोगों को देखने को मिलेगा। एंड आप सभी अभी पूछोगे कि क्या इसका हिंदी डब भी हमें उसके साथ ही देखने को मिलेगा? सो यस गाइस, म्यूज इंडिया है ये, वो ज़रूर दिखाएंगे इसका हिंदी डब, क्योंकि उन्होंने सीजन 1 दिखाया है, सीजन 2 क्यों नहीं दिखाएंगे? ज़रूर दिखाएंगे, हमें इसका सीजन 2 भी हिंदी डब में देखने को मिलेगा। एंड गाइस, मुझे जो डर था, पहले इसका एपिसोड 1 आया था एंड मुझे लगा कि यार कुकिंग शायद लड़कों को पसंद ना आए ये वाला एनिमे, बट नहीं, उन्होंने इस एनिमे को बहुत पसंद किया, पॉजिटिव रिएक्शंस बहुत आए। और जब उनसे मैंने पूछा कि क्या हुआ, तुम लोगों को सिवाय एक्शन के भी एनिमे पसंद आते हैं, इसका के सिवाय भी एनिमे पसंद आता है? तो उन्होंने कहा कि हाँ भाई, क्योंकि कुकिंग करना अच्छा नहीं लगता लेकिन देखना अच्छा लगता है, और वो ऐसा वैसा कुकिंग नहीं, बहुत सारे मसाले, चटपटे चीजें, स्टाइल के साथ कुकिंग उनको देखना पसंद आता है। तो कहा कि अच्छा भाई ये बात है, इसीलिए मैं सोचूं कि दुकान में 1000 का बिल तुम लोगों का क्यों आता है। एनीवे फ्रेंड्स, मजाक मस्ती बहुत हो गया। आप लोगों को अगर कुछ भी क्वेश्चंस पूछना हो एनिमे रिलेटेड या फिर कुछ भी रिलेटेड, तो आप लोग मुझे कमेंट में पूछ लेना। और आज का वीडियो, आज का समाचार, आज का न्यूज़ अपडेट, सब कुछ कह सकते हो, वो बस यही तक था। होपफुली आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेशनल लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशनल लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना एंड ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर लेना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, गुड बाय एंड सायोनारा। एंड गर्लफ्रेंड के साथ जाओ, गरम करो जो करना है, बट सीरियसली मत लो भाई, ये मजाक था।